नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित कुमार तंवर, गांव 12 मंडी, तहसील गड़साना, जिला श्री गंगानगर, अनूपगढ़ है सॉरी। तो मैं आपको एक कनक की एक वैरायटी दिखा रहा हूँ गेहूँ की 303, जो कि डॉक्टर रवि जी जानी के परामर्श से मैंने ये बीज लिया और उनके कहे अनुसार ज़मीन के अंदर जो जुताई जो कल्टी वगैरह करना था उनके कहे अनुसार इसको किया, और अंदर माइको राजा है, इस तरह का कोई जैसे प्रोडक्ट उन्होंने मेरे को बताया वो किया। उसके बाद एक भी स्प्रे मैंने नहीं की। हाँ, पोटास और पोटास 2000 उनके कहे अनुसार इसकी फोली स्प्रे की थी मैंने, जो कि अमूमन इस चक के अंदर आज आपको मैं बता रहा हूँ 1 नंबर पे ये कणक है। देखने वाले पूछते हैं आपने इसमें क्या डाला है ऐसा। हाइट के अंदर देखें तो खूब हाइट है इसकी, खतरनाक हाइट कह सकते हैं।